जी तो गाइस आज हम सीखने वाले हैं कि वॉशिंग मशीन के जो है कनेक्शन किस तरह से किए जाते हैं। तो ये 4 तारें देख सकते हैं, ये जो हमारी पैनल बॉक्स के तरफ जाती है। 2 जो है कोई सी भी कलर हो, तो एक रेड होगी एक ब्लैक होगी। तो ये 2 जो हमारी मेन है जो शू से आ रही है, और 3 ये वायरें हैं जो है मोटर की है। तो इसमें 2 एक कलर की तो वो कैपेसिटर की होती है, एक अलग कलर की वो जो हमारी कॉमन होती है। इसमें जो है हमारी रेड जो है कॉमन है मोटर की। तो चलो इसके जो है देख लेते हैं इसके जो है कनेक्शन किस तरह से होते हैं। तो गए यहाँ पे जो है 2 कैपेसिटर लगे हुए थे, तो मोटर हीट हो रही थी, तो इसलिए जो है यहाँ पे 2 लगाए गए हैं। तो यहाँ पे गए जो फालतू की तार हैं उसको जो है काट के हम बराबर कर लेंगे। 4 वायरें जो है हमारी जो है पैनल की तरफ जाती है, पैनल बॉक्स जहाँ पे टाइमर वगैरह लगा होता है। तो वहाँ से जो हमारी जो है 2 मेन जाती है टाइमर को करंट देने के लिए, और 2 जो है हमारी जो है कैपेसिटर से जो है नीचे की तरफ आती है मोटर की तरफ। तो इसमें जो है देख सकते हैं यहाँ पे जो है 2 कैपेसिटर की वायर है। तो यहाँ पे कोई सी वायर उठा के जो है कैपेसिटर के साथ जो है लगा देनी है। तो ज़्यादातर यहाँ पे जो है गाइस इसकी जो है मेन जो इसकी जो होती है ब्लैक और रेड को जो है बनाते हैं। तो हर किसी की चॉइस होती है अपनी अपनी। तो यहाँ पे ज़्यादातर देखने को यही मिलता है कि रेड और ब्लैक जो है मेन ही जाती है टाइमर में। तो यहाँ पे ये जो है 2 वायरें अलग-अलग कलर की थी, तो इसको जो है दोनों को हम यहाँ पे कनेक्ट कर देंगे। उसके बाद जो हमारे पास यहाँ पे 2 वायरें बचती हैं ऊपर की तरफ से जो आ रही हैं। तो रेड वायर एक ऊपर की तरफ से, एक वो वाली, एक रेड जो हमारी यहाँ पे मोटर वाली है, इन दोनों को आपस में मिला देना है। रेड हमारी मोटर की जो है कॉमन है। उसके बाद ये शू की जो 2 वायरें आ रही हैं, देख सकते हैं ब्लैक है, इसमें कोई सा भी कलर हो, कोई मसला नहीं है। तो यहाँ पे जो है एक कॉमन के साथ मिला देंगे, जो ऊपर की तरफ से आ रही है एक उसके साथ मिला देनी है, और दूसरी वायर जो है ऊपर से आ रही है ब्लैक वायर, तो एक उसके साथ मेन जो हमने मिला देनी है, एक मोटर के साथ, एक जो है ब्लैक के साथ मिला देनी है। तो इस तरह से गैस के जो है कनेक्शन होते हैं। आई होप कि आपको जो है समझ में आ गए होंगे।